यहाँ आना चाहते थे आपसे मुलाकात करना चाहते थे कि भाई देश के अंदर कोई भी भाषण दे अपने मज़हब की आप तारीफ़ कितनी कोई भी अपने मज़हब की तारीफ करे लेकिन किसी के मज़हब के अंदर कोई अगर ऐसी शख्सियत है जिसका सब समर्थन कर रहे हैं जिससे सब प्यार मोहब्बत कर रहे हैं उसके खिलाफ बात करने से लोगों के दिल में तकलीफ़ होती है तो आपसे मिलना चाहते थे लेकिन हमने लोगों को रोके कभी ज़्यादा भीड़ से अच्छा नहीं रहता कुछ लोग हम आपसे मिलने के लिए आए थे कि जो बात आज सोशल मीडिया पर चल रही है इससे अपने देश के अंदर का जो मैसेज जाता है सारी दुनिया के अंदर कि यहाँ सारे मजहब के लोग बड़े अपने प्यार मोहब्बत से रहते हैं हर एक अपना काम सही तरीके से करते रहते कोई किसी के धर्म के खिलाफ कोई बात नहीं है अब अपने उनका मामला ये है कि अपने धर्म के मुताबिक चलो किसी की बुराई मत करो नमस्कार आदाब जय भीम जय्रिया मित्रों अपने अगोदर रामगिरी महाराज जिला नाशिक या व्यक्तीने हजरत मोहम्मद पैगंबर सल्ला सल्लम विरुद्ध एक भयाळ वक्तव्य केला होता कोणतेही अभ्यास हजरत पैगंबरबद्दल कोणताही अभ्यास न करता कोणत्याही त्यांच्या हिस्ट्रीबद्दल विचारणा किंवा त्याच्यावर अभ्यास न करता असं भयाळ वक्तव्य करून मुस्लिम बांधवांचा त्यांनी मन दुखावलं आहे या आणि पूर्ण संपूर्ण महाराष्ट्रामध्ये महाराजा ने के लिए वक्तव्या एक रोष की भावना मुस्लिम समाजादे पसरले है एक निवेदन माननीय तहसीलदार साहब दे कशाबद्द होता अपन थोड़ी चर्चा करूया निवेदन निवेदन सिलसिले में था कि मुहम्मद अलैहि वसल्लम के सिलसिले में जो आज सोशल मीडिया पर चर्चा चल चर रही है असल में ये चर्चा इस वजह से चल रही कि लोगों को उनकी ज़िंदगी के बारे में पूरी तफसी मालूम नहीं है हालांकि वो पैगंबर जो थे वो सिर्फ़ मुसलमानों के नबी नहीं बल्कि दुनिया में जितने इंसान हैं सारे इंसानों के लिए वो मैसेंजर संदेश का बन के आए थे और उन्होंने इंसानों को यह संदेश दिया कि खैरानन्नासम्फाउस दुनिया में सबसे अच्छा मानो सबसे अच्छा इंसान वह है जो लोगों को भलाई के भलाई के साथ लोगों के साथ पेश आता हो लोगों के साथ भलाई का मामला करता हो तो जिस शख्स की ऐसी तालीमत थी जिन्होंने ऐसा इंसानों को संदेश दिया तो ये जो बात अभी चल रही है चर्चा के अंदर वो बात बिल्कुल ग़लत है और ये बात का उनकी ज़िंदगी से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है उनकी ज़िंदगी तो ऐसी है कि मैं आपसे कहता हूँ बल्कि दुनिया के सारे इंसानों से कहता हूँ शुरू से लेकर आखिरी तक उनकी ज़िंदगी को पढ़िए तो आपको पता चलेगा वो कैसे इंसान थे एक अंग्रेज़ ने किताब लिखी तो लिखने के अंदर उसने ये बात लिखी कि दुनिया में सबसे अच्छे इंसान अगर कोई आए हैं तो वो मोहम्मद पैगम्बर अलैहि वसल्लम आए अब ये जो मुल्क हिंदुस्तान है इस मुल्क में मुख्तलिफ तरीक़े के लोग रहते हैं और हर इंसान को अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का हक हासिल है और हमारे देश का कानून ये है कि कोई भी किसी के मज़हब के ख़िलाफ़ कोई बात ना करे ताकि किसी की भावनाओं को ठेस ना पहुँचे ये जो बात इन्होंने कही इससे हर मुसलमान का दिल बल्कि हर अच्छा इंसान जो किसी भी धर्म का मानने वाला हो उसके दिल को तकलीफ हुई है उसी सिलसिले में हमारा यहाँ पर आना होगा अभी प्रशासन से क्या मांग ली है आपको अभी हमने माननीय अधिकारी साहब को एक निवेदन दिया है वो निवेदन इस संदर्भ में, में था कि जैसे रामगिरी महाराज ने जो है एक वक्तव्य किया है गैर ज़रूरी वक्तव्य किया है जिसमें मुस्लिम समाज की वो भावना बहुत ही तरीके से उनके भावनाओं को ठेस पहुंचा है आप के तालुक से हम उसी सिलसिले में एक निवेदन यहाँ पर ये दिए कि अभी आपने देखा सोलह अगस्त का ये उस जो महंत है जो मह, जिसको महंत नहीं कहा जाएगा जिसने बहुत ही गंदी हरकत और बहुत ही नीची हरकत किया है किसी समाज के भावना को ठेस पहुंचाने के लिए उसके ऊपर में बहुत सारे जिलों में जैसे नासिक हुआ औरंगाबाद नांदेड़ में बहुत जगह एफ दर्ज हुई है सिर्फ़ एफ दर्ज हुई है हम ये निवेदन देने इसलिए आए हैं कि भाई एफ तो दर्ज हो चुकी है लेकिन अब उसके ऊपर में कठोर कार्रवाई की जाए और उनको अटक की जाए करके इसके लिए हमने उप विभागीय अधिकारी साहब को एक निवेदन सौंपा तर मित्रांनो हे आपले मुस्लिम बांधव दर्यापूरचे होते आणि यांनी एस डी एम साहेबला निवेदन दिलेलं आहे आणि पोलीस स्टेशन दर्यापूरला एक तक्रार दिलेली आहे की हे जे भया वक्तव्य ज्याने ज्या जा ज्या महाराजानं केलं आहे रामगिरी याच्यावर कडक कारवाई संविधानमार्फत जे जे कलमं आहेत ते लावून कडक कारवाई करून त्वरित अटक करण्यात यावी अशी मागणी या सर्व मुस्लिम बांधवांची आहे तर यांची एक विनंती आहे मु मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे उपमुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री श्री अजित पवार यांना एक विनंती आहे काय या महाराजावर ज्यांना हजरत मोहम्मद पैगंबर यांच्यावर जे फयाळ वक्तव्य केलं यांच्यावर कठोर कारवाई करून अटक करावी असा असा रोष विनंती प्रशासनाला हे मुस्लिम बांधव करत आहे मी नावे सय्यद दर्यापोद दर्य।